तो देखिए किचन को पूरा ऊपर से धो के सफाइया कर दी हूँ, क्योंकि हफ्ता में एक बार ना महीना में एक बार जरूर करना चाहिए किचन का सफाइया। देखिए अभी ये सरफ लगा के सब अभी साफ करती हूँ। देखिए इतना बर्तन छोटा छोटा बाटी था, इतना मैंने धोई। देखिए बाहर में उतना भी धो धा के रखाया है। पूरा किचन सफाइया हो गया है दोस्तों। भोरे सुबह अब नहा के पूजा करूँगी। बाय। तो अगले वीडियो में कल मिलते हैं। बाय।